मेरी अधूरी मोहब्बत। मैंने उसे खो दिया हमेशा के लिए। मेरा नाम अर्जुन है और मैंने अपनी मोहब्बत को खो दिया हमेशा के लिए। कहते हैं ना कि कुछ प्यार मुकम्मल नहीं होते, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि वो प्यार कम था। इन सब की शुरुआत तब हुई थी जब मैंने उसे पहली बार कॉलेज में देखा था। वो सादगी से भरी लड़की जो हर वक्त किताबों में गुम रहती थी। मैं चाहता था कि वो मेरी ओर देखे, मेरा नाम ले, लेकिन मैं उसके लिए बस एक दोस्त था। पहले दिन से ही उसकी एक अजीब आदत थी। वो जब भी बात करती तो बार बार अपने बालों को ठीक करने लगती। जब परेशान होती तो होंठ चबाने लगती। जब हंसती तो उसकी आंखें हल्की सी बंद हो जाती, जैसे उस पल को हमेशा के लिए कैद कर लेना चाहती हो। मुझे उसकी मासूमियत ने सबसे ज्यादा गिरफ्तार किया था। जब भी वो किसी मुश्किल सवाल में उलझती तो उसकी नाक हल्की सी सिकुड़ जाती। जब भी खुश होती तो उसकी आंखें चमक उठती, और जब भी वो नाराज होती तो बस होंठ टेढ़े करके गहरी सांस लेती, बिना कुछ कहे। छोटी छोटी बातें जो मेरे लिए बड़ी हो गईं। जब भी बारिश होती वो अपने दुपट्टे से हाथ पोंछने लगती। मैं उसे टिश्यू देता और वो मुंह बनाकर कहती, तुम्हें मेरी आदतों से दिक्कत क्यों है? मुझे कभी दिक्कत नहीं थी, बल्कि मुझे तो उसके हर अंदाज से प्यार था। हम दोनों रोज लाइब्रेरी में साथ बैठते। वो पढ़ती रहती और मैं चुपचाप उसे देखता। जब भी वो किताब के किसी शब्द को समझ नहीं पाती तो भौहें चढ़ाकर मेरी ओर देखती। मैं मुस्कुराकर उसकी किताब लेता और धीरे धीरे समझाने लगता। एक दिन उसने मुझसे पूछा था, अर्जुन, अगर मैं एक दिन चली गई तो तुम मुझे भूल जाओगे? मुझे समझ नहीं आया कि उसने ये सवाल क्यों किया। मैं बस हंस दिया था। तू कहीं नहीं जाएगी, और अगर गई भी तो मुझे भूलने का हक नहीं है। उसने गहरी सांस ली थी, जैसे मेरे जवाब से संतुष्ट न हो। काश मैं समझ पाता कि वो क्या कहना चाह रही थी। मुझे प्यार हो गया था। मुझे पता नहीं चला कि कब उसकी हर आदत, हर बात मेरे दिल में उतर गई थी। जब वो मेरे सामने होती तो सब कुछ सही लगता। उसकी हंसी मेरे लिए दुनिया की सबसे खूबसूरत चीज थी। लेकिन मैं अपने जज्बातों को कभी कह नहीं पाया। शायद डर था कि अगर कह दिया तो हमारी दोस्ती भी खो दूंगा। शायद ये भरोसा नहीं था कि वो भी मुझे वैसे ही चाहेगी। फिर एक दिन उसने बताया कि उसकी शादी तय हो गई है। मुझे लगा जैसे मेरे पैरों तले जमीन खिसक गई हो। मेरा दिल तेजी से धड़कने लगा। मैंने सोचा था कि मैं खुद को संभाल लूंगा, मगर वो दर्द, वो असहनीय था। मैं चाहता था कि मैं उससे कहूं कि मैं उसे टूट कर चाहता हूं, कि मैं उसके बिना अधूरा हूं। लेकिन मैं बस मुस्कुराया और बधाई दे दी। उसकी आंखों में एक सवाल था, जैसे वो चाहती थी कि मैं कुछ कहूं, उसे रोकूं। लेकिन मैं जानता था कि यह कहना बेकार है। शादी का दिन, शादी वाले दिन मैं भीड़ से दूर खड़ा था, उसे देख रहा था। चारों तरफ शहनाइयां बज रही थीं, लोग हंस रहे थे, लेकिन मेरी दुनिया जैसे रुक गई थी। मेरी आंखें उसे खोज रही थीं कि शायद एक बार वो मुझे देखे और समझ जाए कि मैं कितना दर्द में हूं। लेकिन उसने मुड़कर नहीं देखा। जब उसने मंडप में कदम रखा, मेरी आंखें भर आईं। काश मैं वक्त रोक सकता। काश मैं उसे कह पाता कि मैं उसे हमेशा के लिए अपने पास रखना चाहता हूं। लेकिन हकीकत यही थी, वो अब किसी और की हो चुकी थी। अलविदा मेरे प्यार। उसकी शादी के बाद मैंने खुद को उससे दूर कर लिया। दोस्ती की आड़ में अब और खुद को तकलीफ नहीं दे सकता था। जब भी उसका नाम फोन पर देखता, मन करता कि बात करूं, लेकिन फिर सोचता कि अब कोई हक नहीं रहा। एक दिन उसने मैसेज किया, कैसे हो? मैंने बहुत कुछ लिखकर डिलीट कर दिया और सिर्फ एक जवाब भेजा, अच्छा हूं। पर हकीकत ये थी कि मैं कभी अच्छा नहीं हो सकता था, क्योंकि मेरी मोहब्बत हमेशा अधूरी ही रहने वाली थी। सालों बाद एक दिन मैं कैफे में बैठा था। कॉफी का कप सामने रखा था, लेकिन मेरा ध्यान कहीं और था। तभी मैंने उसे देखा। वही चेहरा, वही मुस्कान, लेकिन अब उसकी आंखों में कोई तलाश नहीं थी। वो किसी के साथ थी, खुश थी। मेरी आंखें भीग गईं, लेकिन मैंने खुद को संभाल लिया। शायद कुछ लोग प्यार के लिए बने होते हैं, लेकिन साथ रहने के लिए नहीं। मैंने कॉफी का आखिरी घूंट लिया और बिना कोई आहट किए वहां से निकल गया। आज भी मैं उसे
उतना ही चाहता हूँ। बस अब उसके खुश रहने की दुआ करता हूँ। और खुद मैं अकेला हूँ और शायद हमेशा अकेला ही रहूँगा। मगर ये तसल्ली है कि मेरी अधूरी मोहब्बत में कमी नहीं थी। कभी कभी मोहब्बत मुकम्मल ना होकर भी जिंदगी भर के लिए मुकम्मल याद बन जाती है।